M39 क्लासेज यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। साथियों, इस वक्त की बड़ी अपडेट है राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की तरफ से। तो राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने सूचना सहायक सीधी भर्ती परीक्षा जो 2023 थी, उसके लिए जो द्वितीय पार्ट था एग्ज़ाम का टाइपिंग टेस्ट, उसका जो टाइपिंग टेस्ट एग्ज़ाम शेड्यूल है वो जारी कर दिया है। तो किस प्रकार से एग्ज़ाम होगी, कितना समय रहेगा, किस दिन एग्ज़ाम है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो आप इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब अवश्य करें। तो देखिए साथियों, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने जो सूचना सहायक सीधी भर्ती परीक्षा है, तो यह परीक्षा 21/1/2024 को आयोजित की गई थी। और इस परीक्षा के भाग सेकंड, इसमें कंप्यूटर आधारित अर्हता टंकण गति परीक्षण का आयोजन दिनांक 27, 28, 29 और 24 अगस्त को निम्न तालिका में अंकित कार्यक्रम के अनुसार किया जाएगा। तो इसका जो सेकंड पार्ट था, फर्स्ट पार्ट इसमें हो गया है एग्ज़ाम का, और ये टाइपिंग टेस्ट है। तो इसमें देखिए जो परीक्षा का नाम है सूचना सहायक सीधी भर्ती परीक्षा 2023 और फेज सेकंड है इसमें टाइपिंग टेस्ट का। तो ये दिनांक 27/8 से 29/8/2024 मंगलवार से गुरुवार तक आयोजित की जाएगी। अब इसमें देखिए दो पारियों में आयोजित होगी। फर्स्ट पारी में प्रातः 10 बजे से 12 बजे तक, और सेकेंड पारी में अपराह्न 3 बजे से 5 बजे तक। तो दो पारियों में आयोजित की जाएगी और 27 से 29 अगस्त को ये आयोजित की जाएगी। तो देखिए इसमें अभ्यर्थी जो बोर्ड द्वारा दिनांक 1/7/2024 और 18/7/2024 को जो सूचना सहायक सीधी भर्ती परीक्षा 2023 के घोषित परिणाम में परीक्षा सेकेंड टंकण गति परीक्षण हेतु सूचीबद्ध किए गए हैं, वो परीक्षा में भाग ले सकेंगे। तो जो सूची जारी की गई थी परीक्षा परिणाम की टाइपिंग टेस्ट हेतु, तो वो इसमें भाग ले सकेंगे। तो इसमें देखिए जो सूचना सहायक टंकण गति परीक्षण के अंतर्गत दो भाग होंगे, दो पार्ट होंगे, जिनका वर्गीकरण इस प्रकार से है। तो देखिए पहला भाग है हिंदी टाइपिंग टेस्ट का, हिंदी गति परीक्षण। ये कुल 15 मिनट का रहेगा। इसमें 20 सही शब्द प्रति मिनट। अब इसमें आपको हिंदी के अंदर 20 शब्द टाइप करने हैं, बिल्कुल सही होने चाहिए, उसमें अशुद्धि नहीं होनी चाहिए प्रति मिनट में। तो 15 मिनट का टाइम रहेगा, यानी आपके पास में 300 शब्द हो जाने चाहिए, क्योंकि 15 मिनट का समय है और 20 सही शब्द प्रति मिनट आपको टाइप करने हैं। तो 15 मिनट आपको टाइप करने हैं, तो 15 × 20 यानी 300 शब्द हो गए। यानी 15 मिनट में आपको 300 शब्द बिल्कुल शुद्ध रूप से टाइप करने हैं जो सही हो। सेकेंड पार्ट है इसमें अंग्रेजी गति परीक्षण, यानी अंग्रेजी टाइपिंग टेस्ट। ये भी 15 मिनट का है और इसमें भी वही 20 सही शब्द प्रति मिनट में आपको टाइप करने हैं, यानी कुल टोटल 15 मिनट में 300 शब्द टाइप करने हैं। अर्हता हेतु दोनों भाषाओं को अलग अलग निर्धारित न्यूनतम टंकण गति को प्राप्त करना अनिवार्य है। तो ये टंकण गति है, इसको प्राप्त करना अनिवार्य है। तो देखिए ये 300 शब्द ये दे रखे हैं 15 मिनट में, यानी 20 सही शब्द प्रति मिनट में कम से कम आपको टाइप करना चाहिए। इससे ज़्यादा आपको टाइप कितना भी कर सकते हो, लेकिन 20 शब्द प्रति मिनट तो होने चाहिए। यानी 15 मिनट में 300 शब्द तो आपको कम से कम टाइप करने हैं। टंकण गति परीक्षण दो भागों में ली जाएगी और प्रत्येक भाग के लिए 15 मिनट का समय इसमें दिया जाएगा। प्रथम भाग में हिंदी भाषा की टंकण और सेकंड भाग में अंग्रेजी भाषा की टंकण परीक्षा होगी। इसमें 5 मिनट का आपको अंतराल मिलेगा। 5 मिनट बाद में दोबारा पूरी परीक्षा हो जाएगी। अब देखिए इसका जो प्रवेश पत्र है, ये ई प्रवेश पत्र प्रेषित नहीं किए जाएंगे। बोर्ड की वेबसाइट है को 21/8/2024 को शाम 6 बजे से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो बोर्ड की जो वेबसाइट है rsmssb.rajasthan.government.in से, या आपकी SSO ID है उस पर आप जो रिक्रूटमेंट पोर्टल है उस पर जा कर के आप माई रिक्रूटमेंट एडमिट कार्ड पे क्लिक करके आप उसमें डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये स्टेप दे रखे हैं यहाँ इस प्रकार से। अब जो परीक्षार्थियों के लिए वो जो दिशा निर्देश हैं वो हम देख लेते हैं कि इसमें तो इस परीक्षा की विज्ञप्ति संख्या राजकाज 9181/019 दिनांक 25/7/2024 के द्वारा परीक्षार्थी को विस्तृत दिशा निर्देश बोर्ड की वेबसाइट पर उपलब्ध है। आवेदक यह सुनिश्चित कर लें कि बोर्ड कार्यालय की उक्त विज्ञप्तियों के अनुसार निर्धारित पात्रता और शैक्षणिक योग्यता रखते हैं। और जो यात्रा करें, यात्रा का इसमें दे रखा है कि आप सही तरीके से यात्रा करें।
बिंदु है, परीक्षार्थी जो अभ्यर्थी है परीक्षा केंद्र पर निर्धारित समय से 2 घंटे पूर्व पहुंचना है, उपस्थित दे दे तो तलाशी के उपरांत अपने कक्ष में बैठ जाएं। और परीक्षा प्रारंभ होने के नियत समय से 1 घंटे पूर्व तक ही परीक्षा केंद्रों में अनुमति दी जाएगी। ठीक है, 1 घंटे पूर्व परीक्षा केंद्र का प्रवेश द्वार बंद कर दिया जाएगा और उसके पश्चात किसी भी स्थिति में परीक्षार्थी को परीक्षा हॉल में प्रवेश नहीं दिया जाएगा। तो देखिए, इसमें विशेष बात ध्यान रखने योग्य है कि आपको जैसे 10 बजे आपके एग्ज़ाम है तो आपको 8 बजे पहुंच जाना है सेंटर पे, क्योंकि 9 बजे बाद में किसी को भी प्रवेश नहीं दिया जाएगा। परीक्षा केंद्र पर जो क्या क्या लेकर जाना है, इसमें देखिए, प्रोविजनल ई प्रवेश पत्र, एक मूल फोटोयुक्त पहचान पत्र, आधार कार्ड से पहचान सुनिश्चित की जाएगी। तो आपको आधार कार्ड अनिवार्य रूप से लेकर जाना है और आधार कार्ड में जन्म तिथि का अंकन होना आवश्यक है। विशेष परिस्थिति में पैन कार्ड, पासपोर्ट साइज जो ड्राइविंग लाइसेंस, मतदाता पहचान पत्र में से कोई एक से मिलान किया जाएगा। यानी कोई विशेष परिस्थिति है आपकी तभी मिलान किया जाएगा, अन्यथा आपको अनिवार्य रूप से आधार कार्ड लेकर के जाना है मूल। और उपस्थिति पत्र पर चस्पा करने के लिए 2.5 गुणा 2.5 सेंटीमीटर की साइज का स्वयं का नवीन रंगीन मूल फोटो जो कि मार्ज माई मोरफेड और टेम्परेट किया हुआ न हो और 1 महीने से अधिक पुराना न हो, और नीले रंग का स्याही का बाल जो पेन है पारदर्शी साथ लेकर के आए। इसके अलावा कोई सामग्री नहीं लेकर के जानी है। यानी आपको एक तो प्रवेश पत्र लेके जाना है, आधार कार्ड लेके जाना है, आधार कार्ड नहीं है तो अन्य जो भी दस्तावेज जिसमें पैन कार्ड, पासपोर्ट, ड्राइविंग लाइसेंस और मतदाता पहचान पत्र, इनमें से एक डॉक्यूमेंट लेके जाना है। इसके साथ ही एक आपको फ़ोटो लेके जाना है आपका रंगीन, बिल्कुल जो नया खिंचा हुआ हो पासपोर्ट साइज़ का, और नीले कलर का जो बाल पेन है जो पारदर्शी होना चाहिए वो लेकर के जाना है। अगला बिंदु है, परीक्षा केंद्र में फोटोयुक्त पहचान के आधार पर पहचान सुनिश्चित हो जाने पर तलाशी से फेस रिकॉग्नाइज हो जाने पर सतर्कता दल द्वारा जांच के उपरांत ही आपको प्रवेश दिया जाएगा। तो आपका जो फेस रीडिंग भी इसमें की जाएगी। तो परीक्षा केंद्र में आपको किसी भी प्रकार की घड़ी पहनकर आने की अनुमति नहीं है, तो घड़ी पहनकर नहीं आए। और परीक्षा केंद्र पे अपने साथ नीले रंग का पारदर्शी बाल पेन के अलावा किसी प्रकार का पेन, पानी की बोतल, पर्स, बैग, ज्योमेट्री, पेंसिल बॉक्स, प्लास्टिक पाउच, कैलकुलेटर, तख्ती, पेड़, गत्ता, रबड़, लॉग, टेबल, स्कैनर, किताबें, नोटबुक, पर्चियाँ, वाइटनर, मोबाइल फ़ोन, ब्लूटूथ ईयरफोन, अन्य किसी प्रकार का संचार उपकरण, स्लाइड रूल, किसी प्रकार का हथियार परीक्षा केंद्र पे नहीं लेकर के जाएं, प्रवेश नहीं दिया जाएगा। और केंद्र पे इनको रखने की कोई सुरक्षा की व्यवस्था नहीं है, इसलिए साथ लेकर के नहीं आए। यानी आपको केवल ये 2-3 चीज़ें हैं यही लेकर के जानी है, इसके अलावा आपको कुछ नहीं ले जाना है। कि एक तो आपका हो गया प्रवेश पत्र, आधार कार्ड, एक पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो और एक बाल पेन, ये 4 चीज़ें आपको लेकर के जानी है। इसके अलावा आपको कोई भी वस्तु नहीं लेके जानी है। उसके बाद में देखिए ड्रेस कोड। तो ड्रेस कोड और अन्य महत्वपूर्ण जानकारी देखिए, इसमें पुरुष अभ्यर्थी आदि आस्तीन के शर्ट, टी शर्ट, पैंट, हवाई चप्पल, स्लीपर पहनकर आएंगे। तो आदि आस्तीन के तो उसके शर्ट होना चाहिए या टी शर्ट होनी चाहिए, पैंट होनी चाहिए और हवाई चप्पल या स्लीपर वो पहन करके आ सकते हैं। महिला अभ्यर्थी है सलवार सूट या साड़ी, आदि आस्तीन का कुर्ता, या तो आपके पास में सलवार सूट हो या साड़ी हो। सलवार जो सूट की बाएँ होती है वो आधी होनी चाहिए, आस्तीन उसकी आधी हो, और जो कुर्ता है वो आधी आस्तीन का होना चाहिए। ब्लाउज, हवाई चप्पल, स्लीपर पहनकर आ सकती है और बालों में साधारण रबर बैंड लगा करके आएंगी। परीक्षार्थियों को पूरी आस्तीन का कुर्ता, शर्ट, ब्लाउज आदि पहनकर अपनी वेशभूषा में बड़ा बटन, किसी प्रकार के ब्रोच, जड़ाव, पिन, फूल आदि लगाकर आने की अनुमति नहीं होगी। यानी पूरी आस्तीन का कुर्ता आपको नहीं पहन करके जाना है, वो लड़का हो चाहे लड़की हो। शर्ट या जो कुर्ता है वो हाफ आस्तीन का रहेगा। कोई बड़े बटन हैं तो वो भी आपको नहीं पहन के जाने हैं। ऐसे बड़ा बटन वाला कोई भी कपड़ा आपके पास सादा सिंपल पहन के जाना है। परीक्षार्थी लाख की, कांच की पतली चूड़ी के अलावा किसी प्रकार की जेवरात, अन्य प्रकार की चूड़ियाँ, कान की बाली, अंगूठी, ब्रासलेट पहनकर नहीं आएंगे। जो महिला अभ्यर्थी है वो हाथों में जो लाख की चूड़ियाँ होती है पतली वाली वो पहन सकती है, इसके अलावा कोई भी आभूषण नहीं पहन सकती, न कानों में, नाक में, इस प्रकार से।
परीक्षार्थी परीक्षा केंद्र में किसी प्रकार की घड़ी, धूप का चश्मा, बेल्ट, हैंडबैग, हेयरपिन, गंडा, ताबीज, इस पर मफलर पहनकर परीक्षा में शामिल नहीं होंगे। सैंडल और जूते सभी छोटे टखने तक के पहनकर आने की अनुमति होगी। यदि आप जूते पहन के जाते हैं, सैंडल और जूते, तो आपको जो छोटे टखने वाले जो मोजे हैं वो पहनकर आने की अनुमति होगी। तो साथियों, ये थी जानकारी कि जो टाइपिंग टेस्ट है उससे संबंधित जो दिशा निर्देश थे कि 27 से और ये 29 अगस्त तक आयोजित किया जाएगा टाइपिंग टेस्ट। तो इसके लिए सामान्य दिशा निर्देश। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं। नमस्कार।